हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, अक्सर आपने एग्जाम में इस टाइप के क्वेश्चन आते हुए देखे होंगे और खुद को ऐसे क्वेश्चन जो है एग्जाम में छोड़ते हुए देखा होगा। लेकिन दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको एक मज़ेदार ट्रिक बताने वाला हूं, जिससे कभी भी यदि ये क्वेश्चन एग्जाम में आता है या इस टाइप का कोई भी क्वेश्चन जो है एग्जाम में आता है तो वो नहीं छूटने वाला है। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को और देखते हैं कि कैसे इन क्वेश्चंस को डील किया जाए। तो क्वेश्चन हमारा पहला कहता है, यदि त्रिभुज ABC में D समांतर है BC के। हमेशा ऐसा क्वेश्चन की पहचान होगी, कोई जो है लाइन जो है दूसरी लाइन के समांतर होगी। कह रहा है AB जो है 7.5 सेंटीमीटर है, BD जो है 6 सेंटीमीटर है, DE जो है 2 सेंटीमीटर आपको दिया हुआ है। कह रहा है BC की लंबाई क्या होगी। तो ये आपका एक त्रिभुज है, ठीक है। क्वेश्चन ने त्रिभुज बना के दे भी रखा होगा और कभी नहीं भी दे रखा होगा, तो बिल्कुल फिक्र नहीं करनी है, बहुत ईजी होता है बनाना भी। त्रिभुज ABC है तो ये आपका A पॉइंट होगा, ये आपका B पॉइंट होगा, ये आपका C पॉइंट होगा। तो हो गया त्रिभुज ABC। चलिए, कहता है जो DE है वो पैरेलल यानी समांतर है किसके, BC के। तो BC भैया ये है, इसके पैरेलल है कौन सी, DE। तो DE जो है इसके समांतर है, ठीक है। उम्मीद करते हैं आपको यहाँ तक समझ आ गया होगा। चलिए, अब आपको क्या करना है, अब आपको जो जो वैल्यू दे रखी है वो इन पे रख लोगे। कहता है AB जो है 7.5 सेंटीमीटर का है, तो भैया AB ये लाइन है, ये पूरी कितनी है, ये पूरी है 7.5 सेंटीमीटर की। किसी को कोई दिक्कत नहीं। चलिए, कहता है BD जो है 6 सेंटीमीटर है, तो BD कौन सा, सर BD ये वाली लाइन है, तो BD ये जो है हमें दे रखी है वो 6 सेंटीमीटर की दे रखी है। DE हमें दे रखा है 2 सेंटीमीटर का, जो DE ये है ये आ गया आपका 2 सेंटीमीटर का। बस क्वेश्चन में और कुछ नहीं दे रखा हमें। और कह रहा है BC की लंबाई क्या होगी, BC मतलब इस वाली लाइन की लंबाई आपको बतानी है। अब मुद्दा आता है कि ऐसे क्वेश्चन को डील कैसे किया जाए, यानी कैसे किया जाए इस क्वेश्चन को। तो बहुत मज़ेदार ट्रिक बताऊंगा कि कभी भी क्वेश्चन आपका रॉन्ग नहीं होगा। तो जब भी आपको ऐसी फिगर दे रखी होगी या ऐसा क्वेश्चन दे रखा होगा तो आपको ये पॉइंट लिख लेना है। एक यहाँ पे 1 लिख लोगे, यहाँ पे 2 लिख लोगे, यहाँ 2 लिख लोगे, ठीक है। इधर की तरफ भी 3 लिख लोगे, इधर की तरफ 3 लिख लोगे, ठीक है। ये आपको हमेशा करना है, ठीक है। ये आपको हमेशा करना है, जिससे क्वेश्चन जो है आपका गलत ना हो। अब आपने 1 लिखा, आप देख रहे हो इस जो फिगर दे रखी है, जो चित्र दे रखा है हमें, इसमें 2 त्रिभुज हैं। एक तो त्रिभुज ये छोटू वाला है, ठीक है, और एक त्रिभुज है ये बड़ू वाला, ठीक है। यानी बड़ा वाला त्रिभुज जो है आपको दे रखे हैं, यानी 2 त्रिभुज दे रखे हैं। तो आपको इन्हीं 2 से जो है क्वेश्चन को सॉल्व करना है। चलिए, बात करते हैं क्वेश्चन को कैसे किया जाए। एक के सामने जो है आप देख रहे हो 2 लाइनें दे रखी हैं। जो 1 नंबर है इसके सामने जो है 2 लाइन है, एक तो है DE और एक है BC। तो आप क्या करोगे, इस DE के बटे में लिख दोगे इस BC को, ठीक है मेरे भाई। बराबर का निशान लगाओगे। अब 2 के पास आ जाओ। 2 के सामने कौन सी लाइन है, सर 2 के सामने जो है ये छोटे वाले ट्रायंगल जो है हमारा, इसमें AE लाइन है। 2 के सामने कौन सी लाइन है, AE लाइन है, तो AE आपने लिख लिया। इस वाले 2 के पास आ जाओ। इस वाले 2 के पास देखोगे तो ये पूरा बड़े वाले ट्रायंगल की बात कर रहा है, तो इसके सामने कौन सी लाइन होगी, इसके सामने ये पूरी लाइन होगी। पूरी कौन सी, AC को बटे में लिख दोगे। फिर बराबर का निशान लगाओगे। 3 के पास आ जाओ। 3 के सामने कौन सी लाइन है, सर 3 के सामने जो है ये छोटे वाले ट्रायंगल की 3 के सामने जो है AD लाइन है, सिर्फ AD आपने लिख लिया, ठीक है, बटे में। इस वाले 3 के पास आ जाओ। सामने कौन सी लाइन है, सर पूरी लाइन है ये AB जो है पूरी लाइन आपको दे रखी है, ठीक है। तो ये एक तरीका होता है इस क्वेश्चन को करने का। दूसरा तरीका आपको समझा देते हैं क्योंकि वो भी जरूरी है कि यदि आपको सिंपल करना है, सीधा सीधा करना है, तो आप ऐसे भी कर सकते हो। DE बटे में BC लिख दोगे। DE बटे में BC लिख दिया आपने, ठीक है। फिर उसके बाद AE यानी छोटे वाले ट्रायंगल की वाली साइड AE, और उस पूरे ये जो है बड़ा वाला ट्रायंगल उसकी साइड, तो पूरे की साइड कौन सी होगी, AC होगी, इसके बटे में लिख दी। ऐसे यहाँ पे AD लिख दिया आपने और पूरी लाइन लिख दी AB, ठीक है। तो आप ऐसे भी कर सकते हो, तो गलती ना हो इसलिए हमने आपको इस तरीके से बताया हुआ है। चलिए, अब जो जो दे रखा है वो हम लिख लेंगे। सर DE की बात करें तो DE हमें जो है 2 दे रखा है। BC की बात करें, BC हमें नहीं दे रखा क्योंकि क्वेश्चन में निकालने को कहा गया है हमसे। अब AE की बात करें तो AE और AC हमें नहीं दे रखी है, तो हम इसे क्वेश्चन में यूज़ नहीं करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन में इसे हम यूज़ नहीं करेंगे। अब AD की बात करें, AD क्या है, AD हमारा हमें पता नहीं है AD कितना होगा। तो आप देख रहे हो ये पूरी लाइन जो है 7.5 सेंटीमीटर की है और ये वाली लाइन जो है 6 की है, तो भैया 7.5 में से 6 घटाओगे कितना आएगा, 1.5 आ जाएगा। तो 1.5 होगी जो ये वाली लाइन होगी, ठीक है। अब AD कितना हो गया, AD जो है आपका 1.5 हो गया। AB कितना हो गया, AB पूरी लाइन थी कितनी, 7.5 थी।
कोई दिक्कत नहीं। चलिए सॉल्व करने से पॉइंट खत्म हो गया। 15 एकम 15, 15 पंजे 75, यानी आपके पास बचा 2/BC बराबर में 1/5। ठीक है, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो इसकी, 5 दूनी 10 हो जाएगा, तो BC कितना आ जाएगा, 10 सेंटीमीटर आ जाएगा। तो यही आपको निकालने को कहा गया था क्वेश्चन में कि BC निकालो, तो BC आपका कितना आ गया, 10 आ गया। तो उम्मीद करते हैं आपको ये क्वेश्चन जो है समझ आ गया होगा और ट्रिक भी जो है आपको बहुत मज़ेदार लगी होगी। तो दोस्तों बढ़ते हैं आगे और देखते हैं अगले क्वेश्चन को। यदि आपके कोई डाउट हैं तो आगे जो है और भी बहुत प्रकार के क्वेश्चन हम करेंगे, तो उनमें सॉल्व हो जाएंगे आपके डाउट। चलिए दोस्तों बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की। कहता है त्रिभुज ABC में PQ जो है समांतर है किसके, BC के। PQ किसके समांतर दे रखा है आपको, BC के समांतर दे रखा है। और AP और PB का जो रेशियो है वो आपको 1:2 दिया हुआ है और AQ 3 सेंटीमीटर दिया हुआ है। तो कह रहा है AC किसके बराबर होगा। तो भाई ट्राइंगल है आपके पास ABC, ये आपको दे भी सकता है क्वेश्चन में और नहीं भी दे सकता है, तो आपको बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है, आप बना सकते हो। क्योंकि BC के समांतर एक रेखा है कौन सी, PQ। BC ये है, इसके समांतर ये वाली रेखा है कौन सी, PQ। चलिए AP आपको कितना दे रखा है, AP का जो रेशियो हमें 1 दे रखा है, यानी इसकी वैल्यू 1 हो गई। PB की बात करें, PB की वैल्यू हमें 2 दे रखी है, यानी पूरा कितना हो गया, पूरा हो जाएगा ये AB लाइन जो है 3 की हो जाएगी। चलिए AQ आपको दे रखा है 3। क्या है, तो AC की लंबाई यानी इस पूरे की लंबाई बतानी है, तो इसकी लंबाई भी हमें नहीं पता है, तो इसको मान लेंगे हम x, क्योंकि हमें नहीं पता है। चलिए अब करते हैं वैसे ही उसी तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व। ये आपका 1 लिख लिया आपने यहाँ पे, इसको 2 लिख लिया आपने यहाँ पे, इसको 2 लिख लिया, इसको 3 लिख लिया, इसको 3 लिख लिया। ठीक है, इससे कभी भी आपका क्वेश्चन जो है गलत नहीं होगा। एक के सामने कौन सी रेखा है, एक के सामने PQ है और BC है, तो एक के सामने आपने PQ बटे में BC लिख दिया बराबर में। 2 के सामने कौन सी रेखा है, 2 के सामने छोटे वाले ट्राइंगल है, इसके सामने AQ है, AQ। इस वाले 2 के सामने ये पूरी रेखा होगी, तो पूरी कौन सी है, AC, पूरी लाइन होगी AC। चलिए 3 के सामने कौन सी लाइन है, 3 के सामने जो है AP लाइन है, तो AP आपने लिख दिया। अब इस वाले 3 के सामने कौन सी लाइन, ये पूरी लाइन होगी AB, तो AB आपने यहाँ पे लिख दिया। तो इसमें तो आपको कोई दिक्कत होने वाली नहीं है कि किसके बटने में क्या लिखना है। चलिए PQ और BC की बात करें, PQ और BC ये हमें नहीं दे रखे हैं और ना ही क्वेश्चन में यूज़ करने को कहा है, तो हम इसका यूज़ नहीं करेंगे। हम सिर्फ उतने का यूज़ करेंगे जितना हमें वैल्यू निकाल के आराम से हमारा आंसर आ सके, तो इनसे हमारा आंसर आ सकता है। AQ की बात करें, AQ आपको कितना दे रखा है, सर ये 3 दे रखा है। AC की बात करें, AC ये पूरा है, तो ये कितना हो जाएगा, x में 3 जोड़ दोगे, x + 3 जो है आपका AC हो गया, यानी पूरी लाइन जो है x + 3 है। चलिए बराबर में AP कितना है आपका, AP जो है 1 है। और AB की बात करें, ये पूरी लाइन कितनी हो जाएगी, ये 2 है, ये 1 है, तो पूरी लाइन कितनी हो गई, 3 हो गई। कोई दिक्कत नहीं। चलिए क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो इसकी, तो ये x + 3 की 1 से गुणा होगी, तो x + 3 ही रहेगा, बराबर में 3 तिया कितना हो गया, 9 हो गया। ठीक है, ये प्लस का 3 इधर आएगा तो माइनस का 3 हो जाएगा, 9 में से 3 जाएंगे तो 6 बच जाएगा। यानी x की वैल्यू आपके पास कितनी आ गई मेरे दोस्त, x की वैल्यू आपके पास आ गई 6। यानी ये जो x है ये इसकी वैल्यू कितनी आ गई, 6 आ गई, 6 आ गई। अब आपको निकालना कहाँ है, निकालने को कह रहा है कि AC बताओ, यानी AC की लंबाई आपको बतानी है, AC की लंबाई बतानी है। तो AC क्या है, ये पूरी लाइन है AC, भैया 3 ये है, 6 ये है, तो 6 और 3 कितना हो जाएगा, 9 हो जाएगा। तो ये हो जाएगा आपका आंसर, ऑप्शन बी जो है आपका सही हो जाएगा। तो इसी प्रकार से आपसे क्वेश्चन जो है कभी रेशियो में देके पूछेगा, कभी बटे में देके पूछेगा, लेकिन करना आपको इसी तरीके से है और आराम से क्वेश्चन जो है बिना किसी मिस्टेक के हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं क्वेश्चन नंबर 3। चलिए दोस्तों बात करते हैं अपने क्वेश्चन नंबर 3 की। कह रहा है BC के समांतर एक रेखा त्रिभुज ABC की भुजाओं AB AC को बिंदु P और Q पर प्रतिच्छेद करती हैं, यानी काटती हैं। AP बराबर हमें दे रखा है QC, PB की वैल्यू हमें 4 दे रखी है, AQ की वैल्यू हमें 9 दे रखी है। तो कह रहा है AP की लंबाई आपको बतानी है। तो वही सेम क्वेश्चन है, बस इसमें जो है क्वेश्चन को लैंग्वेज में बदल दिया है, लेकिन आपको कंफ्यूज नहीं होना क्योंकि आपको इसका फिगर भी बनाना आता है और आराम से क्वेश्चन करना भी आता है। तो एक त्रिभुज है ABC, ABC, एक त्रिभुज ABC है जिसमें कहता है BC के समांतर एक रेखा है। तो BC ये है, इसके समांतर एक रेखा है। कह रहा है AB तथा AC को P और Q बिंदु पर प्रतिच्छेद करती है। तो AB ये है, ये काटती है P पे, यानी P पे यहाँ पे ये काटती है। AC ये है, ये काटती है Q पे। तो AC ये है, इस कहाँ काटती है, Q पे। तो BC के समांतर एक रेखा है कौन सी, PQ है। बस इतना कह दिया इसने लैंग्वेज में बदल के, तो वो आपने कर दिया।
चलिए आपको कहता है कि AP बराबर है QC, AP ये है QC ये है, कह रहा है ये दोनों बराबर हैं तो दोनों को x मान लिया, इसको भी x मान लिया आपने मेरे दोस्त, इसको भी x मान लिया आपने। कह रहा है PB जो है 4 यूनिट है, PB कौन सा है सर, PB ये है, ये 4 यूनिट है। AQ जो है 9 है, ये 9 यूनिट दे रखा है आपको। कह रहा है AP की लंबाई बताओ, AP मतलब ये सिर्फ इतना आपको बताना है। चलिए बहुत आसान है इसको करना, सेम उसी तरीके से इस क्वेश्चन को भी हम करेंगे। आपने इसको 1 लिख लिया, इसको 2 लिख लिया मेरे दोस्त, इसको 2 लिख लिया, इसको 3 लिख लिया, इसको 3 लिख लिया। कैसे करते थे, वही सिंपल तरीका था आपका। एक के सामने कौन सी दे रखी है, एक के सामने PQ दे रखी है और BC दे रखी है, दोनों को बटे में लिख दो, PQ बटे में BC, ठीक है। बराबर का निशान लगाओगे, बराबर का निशान लगाया। अब 2 के पास आ जाओ, 2 के सामने कौन सी रेखा है, छोटू वाले ट्रायंगल में 2 के सामने जो है ये वाली रेखा है, कौन सी, AQ, AQ लिख दिया आपने। इस वाले 2 के पास आ जाओ, इसमें पूरी ये वाली रेखा है, पूरी रेखा होगी तो कौन सी होगी, AC, बराबर का निशान लगाया आपने। 3 के सामने कौन सी रेखा है, 3 के सामने ये वाली रेखा है, छोटू ट्रायंगल में ये छोटू ट्रायंगल है, इसके सामने कौन सी रेखा होगी, यानी कौन सी लाइन होगी, ये AP लाइन होगी। चलिए इस वाले 3 के सामने कौन सी लाइन होगी, इस वाले 3 के सामने जो है ये पूरी लाइन होगी AB, क्योंकि ये बड़े वाले ट्रायंगल की बात कर रहा है। चलिए हो गया आपका क्वेश्चन। कह रहा है PQ बटे में BC, PQ और BC की वैल्यू हमें नहीं दे रखी है और ना ही क्वेश्चन में यूज़ करने को कहा है, तो इसका इस्तेमाल हम नहीं करेंगे। चलिए AQ की बात करें, AQ मेरे दोस्त आपको कितनी दे रखी है सर, ये 9 दे रखी है। AC की बात करें, AC आपको कितनी दे रखी है सर, AC जो है ये लाइन पूरी है तो इसकी लंबाई क्या होगी सर, x में 9 जोड़ देंगे तो इस पूरे की लंबाई आ जाएगी, कोई दिक्कत नहीं। AP की बात करें मेरे भाई, AP आपको x दे रखा है ये, ठीक है, ये x दिया हुआ है, x आपने लिख लिया। AB की बात करें, AB ये पूरी लाइन होगी तो भैया x में 4 जोड़ दो तो पूरी लाइन हो जाएगी AB की लंबाई। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं किसी को। अब क्या करना है, सीधा क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो कि आपको 9 की मल्टीप्लाई किससे करनी है, x प्लस 4 से करनी है, और x की मल्टीप्लाई किससे करनी है मेरे दोस्त, x प्लस 9 से करनी है। कर देते हैं, 9 की x होगी 9x हो गया, 9 की 4 से मल्टीप्लाई होगी 9 चौक 36 हो गया, बराबर में x की x से होगी x स्क्वायर हो गया और x की 9 से होगी 9x हो गया। ये 9x प्लस का, ये 9x प्लस का है, बराबर में है तो कट जाएंगे, तो आपके पास बचा x स्क्वायर बराबर में 36 बच गया। ये स्क्वायर है, इधर आएगा तो स्क्वायर रूट बन गया। तो 36 किसका होता है सर, 6 होता है। 36 का स्क्वायर रूट क्या होता है, 6 होता है। तो 6 आपका क्या हो गया, x की वैल्यू आ गई। तो x की वैल्यू आपके पास कितनी आ गई, 6 आ गई। यही आपको निकालने को कहा था कि AP की लंबाई बताओ, तो AP यह है, क्या है, x मानी थी, x की वैल्यू 6 है, तो 6 जो है आपका सही आंसर हो गया। तो उम्मीद करते हैं आपको ये क्वेश्चन भी बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा। यदि किसी भी तरीके का कोई डाउट है आपके मन में तो आप कमेंट कर सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं दोस्त नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ और उसे सॉल्व करते हैं। चलिए दोस्तों बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या त्रिभुज ABC में D जो है पैरेलल है यानी समांतर है AC के, उसमें D तथा E क्रम से AB और CB पर 2 बिंदु हैं, यानी वही लाइन दे दिया आपने को स्टेटमेंट में, आपको क्वेश्चन दे दिया सीधा सीधा ना कह के। कह रहा है तदनुसार यदि AB 10 सेंटीमीटर है, AD 4 सेंटीमीटर है तो BE अनुपात C आपको बताना है, यानी आपको इस बार क्या निकालना है, इस बार आपको रेशो पूछा हुआ है। तो क्वेश्चन को किसी भी तरीके से पूछ सकता है आपसे, तो आपको फिक्र करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम आपको बहुत ही मज़ेदार ट्रिक जो है आपको बताते रहते हैं। तो A आपको ये दे रखा है, B आपका ये हो गया, C जो है आपका ये हो गया। अब आपके मन में एक डाउट चल रहा होगा कि इसको A क्यों लिया, इसको B क्यों लिया, इसको C क्यों लिया। पहले तो हम ABC इस तरीके से लेते थे। तो आपको एक चीज़ हमेशा याद रखनी है, क्या देखना है कि कह रहा है DE जो है समांतर है किसके, AC के, तो AC भैया नीचे होगा, तो इसीलिए हमने यहाँ पे इसको लिया है। ठीक है, AC आपका ये है और इसके समांतर है क्या, DE। तो जिसने जैसा इसने कहा था वैसा हो गया, तो इसलिए हमें यहाँ पे A लेना पड़ा, यहाँ पे B लेना पड़ा, यहाँ पे C लेना पड़ा। तो आपको कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना। अगर वैसे नहीं हो पाता तो आप इस तरीके से नाम जो है दे सकते हो। आपको बस ये चेक करना है कि किसके समांतर है। वहाँ पे BC के समांतर होता था, नीचे BC होता था, लेकिन यहाँ पे AC के समांतर है, तो ये A होगा, ये C होगा, तो इसके समांतर दूसरी रेखा होगी कौन सी, D। ठीक है, ये लाइन आपके समांतर हो जाएगी। तो उम्मीद करते हैं आपको ये अच्छे से समझ आ गया होगा। कह रहा है D तथा E क्रम से AB और CB पर 2 बिंदु हैं, 2 बिंदु हैं, दोनों आपको दर्शा दिए, कोई ज़रूरत नहीं है इसको लिखने की। कह रहा है यदि AB जो है 10 है, AB ये पूरी जो लाइन है कितनी है, 10 सेंटीमीटर की है। ठीक है, कह रहा है AD जो है 4 सेंटीमीटर है, AD आपका ये है, ये जो है आपका 4 सेंटीमीटर है।
ठीक है। कहता है तो बी अनुपात सी आपको बताना है। भैया आपके पास ये पूरी 10 दे रखी है, ये 4 दे रखी है, तो ये कितनी होगी सर? 10 में से 4 घटा दो तो ये 6 हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं यहाँ तक। ठीक है, चलिए और कुछ हमें क्वेश्चन में दे नहीं रखा, बस आपको क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो वही तरीका है आपका, क्या तरीका था कि आप इनको इसको जो है 1 मान सकते हो, इसको आपने 1 मान लिया, इसको 2 मान लिया आपने, इसको 2 मान लिया, इसको 3 मान लिया, इसको 3 मान लिया। ठीक है, चलिए लिखते हैं इसको। 1 के सामने कौन सी है सर? 1 के सामने DE है और AC है, तो 1 के सामने DE हो गया, बटे में AC हो गया, कोई दिक्कत नहीं। 2 के पास आ जाओ। 2 वाला भाई कहता है मेरे सामने जो लाइन है वो कौन सी है? तो मेरे सामने जो है BE है। ठीक है, इस वाले 2 के पास आ जाओ। ये वाला 2 कहता है कि मेरे सामने जो है BC है, यानी मेरे सामने जो लाइन है वो BC है, क्योंकि ये 2 जो है पूरे ट्राइंगल का हिस्सा है, तो 2 जो है आपका पूरे ट्राइंगल का हिस्सा है, तो इसके सामने कौन सी लाइन होगी? BC हो जाएगी। चलिए बात करते हैं आगे। 3 के पास आ जाओ। 3 कहता है मेरे सामने जो एक लाइन है वो कौन सी है? BD है। D भी मान लो या BD मान लो, ठीक है। तो कहता है मेरे सामने जो लाइन है वो BD है। इस वाले 3 के पास गए हम, तो ये वाला 3 कहता है मेरे सामने जो लाइन है वो पूरी है AB। AB जो है मेरे सामने जो लाइन है वो कौन सी है? पूरी AB है, तो AB आपने लिख दिया। ठीक है, चलिए क्वेश्चन आपका सॉल्व हो गया। कह रहे हैं DE बटे में AC, तो DE और AC आपको नहीं दे रखा और ना ही इसका यूज़ करने को हमें कहा गया है क्वेश्चन में, तो इसका यूज़ नहीं करेंगे। जो हमें जिससे हमारा आंसर आता है हम सिर्फ उसका ही यूज़ करेंगे। BE आपको रेशो निकालना है, CE आपको रेशो निकालना है, तो भैया BE और BC को तो ऐसे ही रहने दोगे। ठीक है, BD की बात करें, BD आपको कितना दे रखा है सर? BD जो है हमें 6 दे रखा है, 6 आपने लिख लिया। AB आपको कितना दे रखा है मेरे भाई? AB ये पूरी लाइन है, ये कितनी? 10 दे रखी है हमें। काट दो, 2 तिया 6, 2 पंजे 10। तो आपके पास BE और BC का रेशो कितना आ गया? 3 बटे में 5 आ गया। तो BE आपका कितना है? 3 है, यानी ये आपका कितना आ गया मेरे भाई? ये आपका आ गया 3 आ गया, यानी ये वाली जो लाइन आ गई वो 3 आ गई, जैसा कि आप रेशो में देख पा रहे हो। BC आपके पास कितना आ गया? 5 आ गया, यानी ये पूरा कितना आ गया? ये पूरा जो है 5 आ गया। ठीक है, ये पूरा 5 आ गया, तो आप निकाल सकते हो। आपको CE निकालना है, तो CE कितना होगा? 5 में से 3 घटा दोगे कितना आ जाएगा सर? 2 आ जाएगा, 2 आ गया। ठीक है, तो इसी से हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। 5 में से 3 गए, 2 आ गया। चलिए हमसे कहा है कि हमें रेशो बता दो BE और CE का। तो भैया BE और CE की बात करें, BE आपका कितना है? BE जो है हमारा 3 है। अनुपात का निशान लगाया, ठीक है, अनुपात का निशान लगाया आपने। उसके बाद आपके पास कहता है CE का रेशो बताओ, तो CE आपके पास कितना? CE जो है हमारा 2 है, तो 3:2 जो है आपका सही आंसर हो गया, यानी ऑप्शन डी जो है आपका सही हो गया। चलिए दोस्तों बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 5 की। कहता है D और E एक त्रिभुज ABC की भुजाओं AB और AC पर क्रम से बिंदु हैं और AD आपको 8 सेंटीमीटर दिया है, DB आपको 12 सेंटीमीटर दिया है, AE आपको 6 सेंटीमीटर दिया है, वहीं आपको EC जो है 9 सेंटीमीटर दिया है। हमसे कहता है कि BC की आपको लंबाई बतानी होगी, तो BC की लंबाई आपको निकालनी है। सेम वही क्वेश्चन है, सेम बस लैंग्वेज जो है इसने बदल दी है। तो आपके पास एक त्रिभुज है, त्रिभुज का नाम है ABC। ठीक है, कहता है D और E जो है बिंदु है किस पे? AB पे और AC पे। तो AB ये है आपकी लाइन, इस पे एक बिंदु है D। AC आपकी ये लाइन है, इस पे एक बिंदु है कौन सा? E। ठीक है, क्वेश्चन आपको समझ आ गया होगा। कहता है AD जो है 8 सेंटीमीटर दिया हुआ है, तो AD आपका मेरे भाई ये है आपका, ये आपको 8 दिया हुआ है, कोई दिक्कत नहीं। आगे कहता है DB जो है आपका 12 सेंटीमीटर है, DB आपका ये है, ये आपको कितना दे रखा है? 12 सेंटीमीटर का दिया हुआ है। AE की बात करें, AE जो है 6 सेंटीमीटर दिया है। वहीं EC की बात करें, ये आपको 9 दिया है। वहीं BC आपको निकालना है। तो सेम वही पैटर्न होगा क्वेश्चन को करने का, जैसे हमने पिछले क्वेश्चन किए हैं, सेम वही उसी तरीके से हम इस क्वेश्चन को भी डील करेंगे। इसको आपने 1 मान लिया मेरे भाई, इसको आपने 2 मान लिया, इसको 2 मान लिया, इसको 3 मान लिया, इसको 3 मान लिया। ठीक है, चलिए करते हैं क्वेश्चन को। एक के सामने देखो, एक कहता है मेरे सामने एक लाइन है DE और एक लाइन है BC, यानी 2 लाइनें हैं इसके सामने, दोनों को बटे में लिख दो, DE बटे में BC। ठीक है, हम 2 के पास गए, 2 कहता है मेरे सामने एक लाइन है, कौन सी? छोटी वाली लाइन है, सिर्फ AE लिख लिया आपने। इस वाले 2 के पास गए, ये वाला 2 कहता है मेरे पास सामने जो है एक बड़ी लाइन है, क्योंकि मैं बड़े ट्राइंगल का हिस्सा हूं, तो बड़ी लाइन है मेरे सामने, कौन सी? AC है।
AC लिख दिया आपने, बराबर में 3 कहता है मेरे सामने एक छोटी लाइन है, कौन सी, AD है, सिर्फ AD आपने लिख दिया। ऐसे ही आपके सामने ये सीज का जो पॉइंट है 3, जिसको हमने माना दी, कहता है मेरे सामने एक लाइन है, कौन सी, AB है, क्योंकि बड़े ट्रायंगल का हिस्सा हूँ तो मेरे सामने जो लाइन होगी वो भी बड़ी होगी, तो AB आपने यहाँ पे लिख दिया। किसी भाई को कोई दिक्कत नहीं। चलिए अब DE और BC की बात करें। क्या क्वेश्चन में आपको कोई वैल्यू दे रखी है, इनकी नहीं दे रखी है, लेकिन क्वेश्चन में आपको वैल्यू निकालने को कहा है। निकालने को क्या, BC की निकालने को वैल्यू कहा है, तो इसका मतलब हमें इसका यूज करना पड़ेगा। ठीक है, वैल्यू नहीं दे रखी लेकिन निकालने को कहा है। तो चलिए AE की बात करें। AE आपको कितना दे रखा है, AE आपको दे रखा है 6। AC की बात करें, AC आपको कितना दे रखा है, ये पूरा दे रखा है, तो 9 6 15 होते हैं, तो 15 आपने यहाँ पे लिख लिया। ये पूरा होगा AC, तो 9 6 15 हो गए। अब AD की बात करें, AD आपको 8 दे रखा है। AB की बात करें तो AB आपको जो है 12 और 8 20 दे रखा है, तो आपको इसको लिखने की जरूरत नहीं होगी। क्यों नहीं होगी, क्योंकि हम दो वैल्यू लिख के हम कोई भी वैल्यू नहीं निकाल पाएंगे। तो इसको आपने सिर्फ इतना ही ध्यान रखना है, चाहे इसके साथ इसकी वैल्यू निकाल लो, चाहे इसके साथ इसकी वैल्यू निकाल लो। तो आप चाहो तो इनके साथ इसकी वैल्यू निकाल लो। अगर आपको मन कर रहा है कि मुझे इसके साथ निकालना है, तो आप चाहो तो इन दोनों की एक साथ सामने रख के वैल्यू निकाल सकते हो, लेकिन हमें सिर्फ इतना ही करना है, तो इतना ही कर लेते हैं। तो काट दो इसे, 3 दूनी 6 हो गया, 3 पंजे 15 हो गया। यानी DE आपके पास बटे में BC आपके पास कितना आ गया, 2 बटे में 5 आ गया। कोई दिक्कत नहीं। जब आप क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे कितना आ जाएगा सर, ये आ जाएगा 5 DE बराबर में 2 BC। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है BC की वैल्यू। तो BC को तो अकेला कर लो, BC को आपने अकेला कर लिया। ये 5 DE तो आपका ऐसी था, ये 2 गुणा में था, इधर आएगा तो बटे में आ जाएगा। ठीक है, तो आपके पास जो आंसर आ गया, क्या आ गया, BC की वैल्यू आ गई 5 बटे में 2 DE। 5 बटे में 2 DE कौन सा है, ऑप्शन बी जो है आपका सही हो जाएगा। तो बस इतना ही करना होता है, बहुत आसान होता है। आसान कब होता है, जब आपको तरीका पता हो करने का। तो आज के बाद अगर क्वेश्चन कोई भी आता है ज्योमेट्री से, अगर ये ट्रायंगल वाला क्वेश्चन आता है, मोस्टली यही क्वेश्चन आता है आपके सामने, आपने देखा भी होगा अक्सर मॉक वगैरह में, आप मॉक देते होगे, टेस्ट देते होगे, तो उसमें भी यही आता है और एग्जाम में भी इसी टाइप के क्वेश्चन आते हैं। तो अब जो है आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 6। चलिए दोस्तों बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 6 की। कह रहा है दी गई त्रिभुज ABC में DE समांतर है BC के, यदि AD आपको x दे रखा है, DB आपको x-2 दे रखा है, AE आपको x+2 दे रखा है, EC बराबर x-1 दे रखा है, तो x की वैल्यू आपको निकालनी है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन भी एग्जाम में आपसे पूछ लिए जाते हैं। तो अब आपको एक वीडियो देख के इतना फायदा हो गया कि आपको अगर इस टाइप के क्वेश्चन आता है तो आपको डर नहीं लगेगा, आप आराम से कर पाओगे। चलिए त्रिभुज ABC है, तो ये A है आपका, ये B है आपका और ये C है आपका। चलिए कहता है D जो है समांतर है किसके, BC की, ये BC है, इसके समांतर है कौन सी, DE। कोई दिक्कत नहीं। AD आपको कितना दे रखा है, x दे रखा है, ये AD है, ये आपको x दे रखा है। वहीं DB की बात करें, DB आपको मेरे भाई x-2 दे रखा है, तो DB ये है, ये आपको x-2 दे रखा है। कोई दिक्कत नहीं, इसको ब्रैकेट में लिख लेते हैं। कह रहा है AE आपको x+2 दे रखा है, AE ये है, ये आपको x+2 दे रखा है। वहीं EC की बात करें, EC ये है, ये आपको x-1 दे रखा है और बाकी कुछ नहीं दे रखा है। x की वैल्यू आपको निकालनी है। तो करने का तरीका हमारा वही सेम था। इसको आपने 1 मान लिया, इसको आपने 2 मान लिया, इसको आपने 2 मान लिया, इसको 3 मान लिया, इसको 3 मान लिया। ठीक है, एक कहता है मेरे सामने 2 लाइन है, कौन सी, DE बटे में BC, DE बटे में BC। हम 2 के पास गए, 2 कहता है मेरे सामने एक छोटी लाइन है, छोटी लाइन यानी छोटी लाइन कौन सी है, AE, AE आपने लिख ली। हम इस वाले 2 के पास गए, 2 कहता है मैं बड़े ट्रायंगल का हिस्सा हूँ यानी ABC का हिस्सा हूँ, तो मेरे सामने लाइन भी बड़ी होगी, तो कौन सी होगी, पूरी होगी, कौन सी, AC। ऐसे इसको करेंगे। 3 के पास गए, 3 कहता है मैं छोटे ट्रायंगल का हिस्सा हूं, तो मेरे सामने लाइन जो होगी छोटी होगी, कौन सी, AD होगी सिर्फ। हम इस वाले 3 के पास गए, कहता है मेरे सामने लाइन बड़ी होगी, क्योंकि मैं ट्रायंगल बड़ा है मेरा, तो लाइन भी मेरी बड़ी होगी। तो भैया सामने कौन सी लाइन है, कौन सी, AB। AB जो है आपकी पूरी लाइन है। अब बात करें DE बटे में BC। क्या क्वेश्चन में आपको DE बटे में BC कहीं वैल्यू में दे रखा है, नहीं दे रखा, और ना ही हमसे निकालने को कहा गया है, तो हम इसका यूज नहीं करेंगे। बात करें AE के, AE जो है हमारा कितना दे रखा है, x+2 दे रखा है, तो AE जो है आपको कितना दे रखा है, x+2 दे रखा है।
AC की बात करें, AC आपका कौन सा है, A ये है, C है, ये पूरी लाइन है, तो AC हो जाएगी आपके पास कितनी हो जाएगी, x प्लस 2 प्लस में x माइनस 1, दोनों को जोड़ते थे, ठीक है, जैसा कि आप पहले भी जानते हो कि दोनों को लाइनों को, इन दोनों को जो आपकी वैल्यू दे रखी है इनको जोड़ लेते थे तो आपकी पूरी AC की यानी AC की लंबाई आ जाती थी। चलिए बात करें AD की, AD आपको कितना दे रखा है, AD आपको x दे रखा है, आपने x लिख लिया, कोई दिक्कत नहीं। चलिए AB की बात करें, AB आपका ये पूरा होगा, ठीक है, तो x में आप x माइनस 2 जो है जोड़ दोगे, ठीक है, क्योंकि जोड़ेंगे तभी तो हमारी पूरी लाइन आ पाएगी AB। आपने लिख दिया यहाँ तक, कोई दिक्कत नहीं। अब इसको सॉल्व करते हैं, x प्लस 2 तो मेरे भाई आपका ऐसे ही रहा, x और x 2x हो गया, और ये प्लस का 2 है, ये माइनस का 1 है, तो घटाओगे 2 में से 1 जाएगा, तो क्या बच जाएगा आपके पास, ये बच जाएगा आपके पास प्लस का 1 बराबर में x आपका ऐसे ही रहा, x और x आपका 2x हो गया, और साथ में क्या है, माइनस 2 है। बस क्या करना है आपने यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करनी है इसकी, तो 2x की गुणा आपने करनी है 2x माइनस 2 की गुणा किससे, x प्लस 2 से, और यहाँ पे बराबर का निशान लगाओगे, x की गुणा करनी है आपको 2x प्लस 1 से, यानी तिरछी आपको इनकी मल्टीप्लाई कर देनी है। चलिए करते हैं, 2x की x से मल्टीप्लाई होगी तो ये कितना आ जाएगा, 2x स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है, प्लस का निशान लगाया आपने, 2x की 2 से मल्टीप्लाई होगी 4x आ गया, अब इस वाले 2 की मल्टीप्लाई करो अंदर तो ये माइनस का 2x हो गया, ये माइनस 2 की मल्टीप्लाई प्लस 2 से होगी तो माइनस का 4 हो गया, बराबर में x के अंदर मल्टीप्लाई होगी तो 2x स्क्वायर हो जाएगा, x की अंदर मल्टीप्लाई होगी तो x रहेगा। चलिए 2x स्क्वायर प्लस का है, ये 2x स्क्वायर प्लस का है, तो दोनों को काट दोगे, क्योंकि इधर आएगा तभी वो 0 हो जाएगा, तो आप बराबर में है तो सेम ऐसे काट सकते हो। 4x में से 2x जाएंगे, आपके पास 2x बचेगा, माइनस 4 आ गया, बराबर में x आ गया, कोई दिक्कत नहीं किसी को। चलिए आप देख रही है 2x जो है आपका, थोड़ा ऊपर कर देते हैं हम इसको, चलिए 2x आपका प्लस का है, और ये जो है x प्लस का इधर आएगा तो माइनस का हो जाएगा, तो 2x माइनस x हो गया, ये माइनस का 4 इधर जाएगा तो प्लस का 4 हो जाएगा, तो 2x में से x जाएगा तो x बचेगा, x बराबर कितने आ गया, 4 आ गया। x की वैल्यू आपके पास कितनी आ गई, 4 आ गई। हमसे क्या कहा था क्वेश्चन में कि x की वैल्यू निकाल दो, तो x की वैल्यू 4 आ गई, यानी ऑप्शन आपका B जो है सही हो गया। तो उम्मीद करते हैं कि आपको अब जो है ये क्वेश्चन भी अच्छे से समझ आ गया होगा। तो आज की वीडियो में इतना ही रखते हैं। तो दोस्तों कमेंट करके बताइए वीडियो आपको कैसी लगी, जो हमने इसमें ट्रिक बताई वो आपको कैसी लगी। यदि अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करें, साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहे और आपको मज़ेदार ट्रिक जो है सीखने को मिलती रहे। और अपने फ्रेंड्स के साथ हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और मज़ेदार ट्रिक के साथ।